गाइस, अगर आपका कीबोर्ड भी कुछ इस तरह से है तो इसे क्लीन करने के लिए सबसे पहले आपको कीबोर्ड पर स्लाइम लगाना है, फिर कुछ इस तरह से निकालना है। कीबोर्ड क्लीन हुआ कि नहीं ये देखने से पहले अगर आप बजरंगबली के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आप महादेव के सच्चे भक्त हो तो कमेंट में हर हर महादेव लिखना है। जब आप स्लाइम को निकालेंगे तो आप देखेंगे कि आपका कीबोर्ड पूरा नया हो गया है।